मुंबई में भारी बारिश का कहर जारी है। लगभग 10 घंटे से चल रही लगातार बारिश से मुंबई की वेस्टर्न और सेंट्रल रूट की तरफ से आने जाने वाली सभी ट्रेनें देरी से चल रही हैं। महानगर पालिका की तरफ से दोपहर 3:17 पर हाई टाइड की चेतावनी जारी की गई है। मुंबई के आसपास के इलाके पालघर, नवी मुंबई, ठाणे, बोईसर जैसे इलाकों में भी भारी बारिश का कहर जारी है। मुंबई के मलाड वेस्ट, सबवे मिलन, सबवे अंधेरी वेस्ट, सबवे सांताक्रूज पूर्व के निचले इलाकों को भी भारी जल जमाव से गाड़ियों की आवाजाही को रोक दिया गया है। मौसम विभाग के अनुसार मुंबई और उसके आसपास में भारी बारिश का अलर्ट जारी किया गया। इसके अलावा महाराष्ट्र के अन्य क्षेत्र जैसे कोंकण, सांगली, कोल्हापुर, रायगढ़, पालघर, विरार, बोईसर जैसे इलाकों में अगले 3 दिन बुधवार, गुरुवार, शुक्रवार तक भारी बारिश का अलर्ट जारी किया गया है।